तो टार्प मैंने लगा लिया, मुझे ये लोकेशन मिली और मैंने यहाँ पे टार्प लगा लिया। धुंध बहुत ज़्यादा हो गया था, कुछ नज़र ही नहीं आ रहा था। बाहर थोड़ी बहुत सर्दी थी लेकिन हवा चल रही है, हवा ने थोड़ी ठंडक मचाई हुई है। सर्दी फ़िलहाल तो है लेकिन रात को बताया हुआ था -3 -4 का बताया हुआ है। रात को बहुत ज़्यादा सर्दी होगी। ये दुआ चेक करो, अभी से इतना दुआ। रास्ते में मैंने खाया था चॉकलेट वगैरह और केक वगैरह, वो खाया था। अभी बनाते हैं कुछ खाने के लिए। ये है बटर, ये बटर, इसको थोड़ा नीचे करेंगे। ये हमारी रोटी, छुरी, इसको भी अपने किचन में लगा लेंगे। ये हमारी छुरी, हमारा चमचा। यो अभी फ़िलहाल हवा भी रुक गई है और स्नोफॉल भी रुक गई है। रात को कुछ नहीं कह सकते कि हवा तेज़ चले और स्नोफॉल हो। स्नोफॉल तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पड़ी हुई है, बहुत ज़्यादा स्नोफॉल पड़ी हुई है। बस दुआ करो स्नोफॉल ना ही हो तो अच्छा है और हवा भी ना चले तो अच्छा है। हनी, ओए ये क्या हो गया? जमा हुआ है। आजा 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 आजा, दिल्ली जा हो रहा है। तो बर्फ़ हमारी पिघल गई है। अभी बनाते हैं आटा, आटे से बनाएंगे रोटी। अभी स्लीपिंग बैग निकालता हूँ और सो जाता हूँ। सुबह मैं यहाँ से जल्दी निकलूँगा। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, पैकिंग वगैरह मैंने कर ली है। अब बैटरी वगैरह में चार्ज बहुत कम है, तो अभी करते हैं जी पैकिंग और निकलते हैं यहाँ से। अच्छी जगह थी।
खैर के पर मैंने रस्सी लगा ली है। तो मैं घर पहुंच चुका हूँ। आई होप आप लोगों ने वीडियो एंजॉय की होगी। बाकी मैंने अलग से व्लॉग भी बनाया हुआ है, वो व्लॉग मैं अपने दूसरे चैनल आई एम शान खान व्लॉग्स वाले चैनल पे अपलोड करूंगा। मेरा जो व्लॉगिंग वाला चैनल है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी चेक कर लेना। तो खैर आज की वीडियो यहाँ तक। अगर वीडियो को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करो। अल्लाह हाफिज़।